हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास भी वीवो का T4X डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी वीवो का T4X डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, यानी कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स करूँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना चाहिए। यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना, हम ऐसे इन्फॉर्मेशन लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपका सवाल, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में आवाज़ कम आ रही है या आनी रही, कैसे ठीक करें। किसी भाई का सवाल है हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम हो चुका है। किसी भाई का सवाल है स्पीकर में आवाज़ ही नहीं आ रही है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल पानी में हो चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड आ रहा है, साउंड कम आ रहा है। कोई भी सवाल हो स्पीकर के रिगार्डिंग, कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊँगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है। आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए गए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहली बात तो आपको जाना सेटिंग के अंदर, एंड सेटिंग के अंदर आने के बाद सबसे नीचे आपको ऊपर की साइड आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, वीवो के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ में बग आए थे, जिसकी वजह से काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट आने के बाद आपके स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है, तो आप नेक्स्ट अपडेट का वेट कर सकते हो, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे। उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। देन यहाँ पर आपको आना है नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा शॉर्टकट एंड एस्पिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एस्पिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। एस्पिलिटी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हेयरिंग एस्पिलिटी के नीचे ऑडियो एडजस्टमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप ऑडियो एडजस्टमेंट पे आओगे आपको स्पीकर को चेक करना है लेफ्ट है कि राइट है। अगर आपसे कोई दो केस सेटिंग चढ़ गई है, अगर देखो लेफ्ट, यहाँ से आप क्या कर सकते हो, आपके इसमें मोबाइल में स्पीकर दो हैं तो एक स्पीकर को बंद कर सकते हो, और जो भी स्पीकर बंद करना है एक ही स्पीकर उसे भी आप बंद कर सकते हो, बट कर एक ही स्पीकर सकते हो बंद। तो आपको चेक कर लेना लेफ्ट है कि राइट है, ठीक है। अगर लेफ्ट या राइट है तो आपको उसे बीच बीच में डिफॉल्ट पे लगा देना, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। अब किसी भाई का सवाल होगा हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पर लगा हुआ है बीचों बीच में, फिर भी साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद इसे बीच बीच में दोबारा से लगा देना, मतलब एक बार आपको इसे हिला देना, ऑटोमेटिक साउंड है कभी कभी रुक जाता है वो आने लगेगा। देन आपको आना बैक। जैसी बैक आओगे आप आपको एक ब्राउजर पर जाना गूगल पे, और वहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, इस पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे किसी भाई का सवाल था स्पीकर में पानी चला गया, धूल मिट्टी भर गई है, उसके लिए आपको इस वेबसाइट पे आना, ठीक है। ये आपको बॉक्सर दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह सब कुछ निकाल कर बाहर फेंक देगा। यहाँ पर देख सकते हो हम गूगल पर हैं तो ऐड वगैरह आ सकते हैं, आपको ऐड को हटा देना। आपको ये बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना। चलिए हम क्लिक करते हैं। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह सब कुछ निकल कर बाहर फेंक देगा। पता नहीं आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, बट मुझे नहीं आया क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है, आप देख सकते हो ऊपर की साइड। एंड में एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा, बट बाई चांस नहीं आया होगा तो इस पर क्लिक करके आप अपने स्पीकर को क्लीन एंड साफ़ कर सकते हो। उस कंडीशन में आपका स्पीकर पूरी तरह से साफ़ हो जाएगा, धूल मिट्टी भी निकल जाएगी, पानी वगैरह चला जाएगा वो भी निकल जाएगा, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना चाहिए, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना है।